अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे व्हाट इज़ ओस्मा रेगुलेशन इन प्लांट्स एंड व्हाट इज़ ओस्मा रेगुलेशन इन एनिमल्स। सो आज की इस वीडियो में आज हम ये दो टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ये आप लोगों का एक लॉन्ग क्वेश्चन है इम्पोर्टेंट बायोलॉजी में। ठीक है जी। नेक्स्ट अभी हम इसको स्टार्ट करते हैं। अगर आप लोगों को कोई भी बात समझ में नहीं आती तो आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। प्लांट्स आर डिस्ट्रीब्यूटेड इन डिफरेंट हैबिटेट्स ऑफ एक्वेटिक, मॉडरेट एंड several ड्राई traditionals nature, thus termed as hydrophates, mesophates and exophates respectively. Now here is big question, what is different between hydrophates and exophates? So आज की इस वीडियो में हम लोग ये छोटी छोटी डेफिनेशन भी करेंगे। सो इधर डेफिनेशन लिखी गई है हाइड्रोफेट्स की। हाइड्रोफेट्स हैव द adaptations to remove the flooding of its cell in fresh water. In this type, surface area of leaves is very large of transpire water expressively. Extensive stomata are present on the upper surface facing the atmosphere to promote loss of water. Fig 13.a। सो गाइस, इसमें वो कह रहा है कि जो वाटर लार्ज है वो ट्रांसपायर वाटर एक्सप्रेसिव हो रहा है, जिसकी वजह से स्टोमाटा प्रेजेंट कर रहा है अपर सरफेस फेसिंग दी एटमॉस्फेयर। तो ये मैं आप लोगों को इमेज भी दिखाता हूँ, लेकिन उसके बाद हम ये कर लें मीज़ोफाइट्स। तो देखें व्हाट इज़ डिफरेंट बिटवीन मीज़ोफाइट्स एंड ज़ीरोफाइट्स। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट डिफरेंस आ गया। ये भी हमारा एक शॉर्ट क्वेश्चन हो सकता है, इसको भी हम अंडरलाइन कर लेते हैं। Mesophytes have moderate water availability in the sufficient supply of water. Stomata are kept open to promote loss of excess water. However, in restricted supply, stomata close to prevent the loss. एंड फॉर एग्जांपल किन किन पे वो क्लोज करता है, वो करता है ब्रिसिका, रोज़ एंड मैंगो ईटीसी। लास्ट पे डेफिनेशन है ज़ीरोफेट्स की, वो हम अब देखते हैं और नेक्स्ट में मैं आप लोगों को इमेजेस दिखाता हूँ। Xerophates have the adaptations for reduce the rate of transpirations. Many xerophates possess small thick leaves to limit water loss by reducing surface area proportional to the volume. Their scutile is thick, waxy and leathery. Stomata are on lower surface of leaves and located in depression. Some, as cacti during the driest season, share their leaves to restrict transpiration completely. Thus, stems are the photosynthetic organs. In rainy seasons, stem stores water for use in dry conditions. नेक्स्ट पेज पे चलते हैं और देखते हैं कि उधर हमें कौन कौन सी इमेजेस दिखाई गई हैं और कौन कौन से शॉर्ट क्वेश्चन बन सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग ये देखें, जो प्लांट्स में हमने रीड किया है वो है जी व्हाट आर अडॉप्शंस ऑफ ओसोमो इन। तो ये वाले जो दो थे वो बनते हैं हाइड्रोफेटिक प्लांट एंड एक्सोफेटिक प्लांट। ये वाले दो प्लांट थे। तो अभी हमने देखना है कि एनिमल में ओस्मा रेगुलेशन किस तरह से होती है। एनिमल सेल रिक्वायर मोर क्रिटिकल बैलेंस ऑफ वाटर एंड सोल इन द बॉडी। दे कैनॉट सर्वाइव अ नेट वाटर और गेन। इसमें वो कह रहा है कि एनिमल को ज़्यादा पानी चाहिए होता है। नेक्स्ट लाइन में वो बता भी रहा है एनिमल बॉडी फ्लूइड्स आर केप्ट एसोनेटिक टू एक्सटर्नल इन्वायरमेंट इवन और मेराइन salted water environment. These animals thus do not require actively to adjust their internal osmotic state, so they are known as osma conformers. लास्ट पे लाइन है जी ओस्मा रेगुलेशन इन एनिमल्स की कि the animals whose body fluid concentrations differ noticeably, the outside environment actively regulate the to discharge excess water in hypotonic and excrete salt in hypertonic condition, therefore are called osmoregulators. Animals inhabiting different environments have distinct adaptations to regulate osmotic balance, for example marine, freshwater and transitional environment.
तो दोस्तों इधर इसमें कौन कौन से शॉर्ट क्वेश्चन बनते हैं वो हम लोग देख लेते हैं। इधर बताया जा रहा है कि द अमाउंट ऑफ सल्यूट इन वाटर इज़ कॉल्ड ओस्मोलेटरी। एंड इधर जो शॉर्ट क्वेश्चन है वो है जी व्हाट इज़ डिफरेंस बिटवीन ओस्मोमीटर्स एंड ओस्मा रेगुलेशन। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोगों ने रीड किया है ओस्मा रेगुलेशन इन एनिमल एंड ओस्मा रेगुलेशन इन प्लांट। अगर आप लोगों को कोई भी बात समझ में नहीं आई तो आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं।